हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। चलिए आज हम एक नई रेसिपी बना रहे हैं। आप देख सकते हैं ये होम रेमेडी, यानी बच्चों की सर्दी खांसी बुखार को जल्द से ख़त्म करे। ये से देख सकते हैं अदरक को हमने अच्छी तरह से कूट लिया है, पीस लिया है। इसी तरह ही आप क्या करेंगे, काली मिर्च को भी उसी में डाल के कूट लेंगे और पीस लेंगे। अच्छी तरह से पीसने के बाद अब हम इसका जूस निकालेंगे। और ये सबसे बोलते हैं ना हेल्दी रेसिपी है, यानी बच्चों की सर्दी, आज ठंड सर्दियों का टाइम है तो आपको पता है कितनी परेशानी होती है, तो आप ये ज़रूर यूज़ कीजिए। जूस हमने निकाल लिया है। अब एक पैन में लेंगे, इस जूस को अच्छी तरह से हीट पैन करने के बाद गरम करेंगे। ज़्यादा आपको इसको नहीं पकाना है, बस 1 मिनट पकाना है। और अच्छी तरह से पकाने के बाद गैस का फ्लेम ऑफ करके हनी डाल देंगे। अब ये देखिए, अब ये हनी को निकाल के अच्छे से